रात काली थी। आसमान पर बादल गरज रहे थे, जैसे कोई प्रलय आने वाली हो। समुंदर की लहरें गुस्से में चट्टानों से टकरा रही थीं, मानो सारी दुनिया को निगल लेना चाहती हों। किनारे पर खड़ा था आरव, उसका दिल छटपटा रहा था, आंखों में तूफान और सीने में एक जलता हुआ दर्द। मायारा! उसकी चीख हवा को चीरती हुई समुंदर में खो गई। तुमने वादा किया था, तुमने कहा था तुम लौटोगी। उसकी आवाज में गुस्सा, बेबसी और प्यार का एक अनसुलझा मिश्रण था। बारिश की बूंदें उसके चेहरे को भिगो रही थीं, लेकिन वो आंसुओं और बारिश में फर्क नहीं कर पा रहा था। वो अनछुआ अतीत 1 साल पहले इसी समुद्री किनारे पर आरव की मुलाकात मायारा से हुई थी। मायारा एक ऐसी लड़की जिसके बाल हवा में लहराते थे और आंखों में समुंदर की गहराई छिपी थी। उसकी हंसी में जादू था, जैसे सूरज की किरणें समुंदर पर नाच रही हों। आरव एक तार्किक इंजीनियर जिसके लिए जिंदगी एक गणित थी, मायरा के सामने बेबस हो गया। पहली मुलाकात में ही मायरा ने उसका दिल चुरा लिया। यह समुंदर कितना जिंदा है ना? मायरा ने कहा, अपनी चप्पलें फेंक कर लहरों में कूदते हुए। जिंदा लेकिन बेरहम, आरव ने जवाब दिया। उसकी आवाज में चिंता थी। अरे, बेरहम चीजें ही तो सबसे खूबसूरत होती हैं, मायरा ने हंसकर कहा, और उसकी हंसी ने आरव के दिल में एक तूफान खड़ा कर दिया। दिन बीतते गए और उनकी दोस्ती एक ऐसे प्यार में बदली जो ना दिमाग समझ सकता था, ना दिल संभाल सकता था। मायरा का समुंदर के लिए जुनून आरव को डराता था। यह समुंदर तुम्हें छीन लेगा मायरा, वो गुस्से में चिल्लाता। नहीं आरव, ये मेरा प्यार है, मेरा घर, ये मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। मायरा की आंखों में एक अटल विश्वास था। वो खौफनाक रात, उस रात मायरा ने समुंदर को चुनौती दी। मौसम बेकाबू था, हवाएं चीख रही थीं और लहरें आसमान छू रही थीं। आरव ने उसे रोका। मायरा, पागलपन मत कर, ये तूफान तुझे निगल जाएगा। तूफान मेरा इम्तिहान है आरव, मायरा ने हंसकर कहा। उसकी आंखों में एक खतरनाक चमक थी। मैं वापस आऊंगी, वादा है। और वो अपनी छोटी सी नाव लेकर समुंदर की गोद में उतर गई, लेकिन वो वापस नहीं आई। रात के 3 बजे आरव किनारे पर खड़ा था। उसकी सांसें थम रही थीं। बारिश ने उसे भिगो दिया था, लेकिन उसका दिल जल रहा था। मायारा! उसने फिर चीखा। उसकी आवाज में दर्द की ऐसी गहराई थी कि शायद समुंदर भी कांप उठा। तुमने मुझसे वादा किया था, तुम नहीं जा सकती। उसका दिमाग चीख रहा था। तूने उसे क्यों जाने दिया आरव? तूने क्यों नहीं रोका? तभी अंधेरे में एक कमजोर सी पुकार गूंजी। आरव! वो चौंका। उसकी नजरें अंधेरे को चीरने लगीं। दूर लहरों के बीच एक धुंधली सी आकृति दिखी। मायारा। उसकी नाव टूट चुकी थी और वो एक लकड़ी के टुकड़े को थामे जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी। मायारा! आरव का दिल चीख उठा। वो लहरों में कूदा, जैसे उसका वजूद सिर्फ मायरा को बचाने के लिए बचा हो। ठंडी लहरें उसके शरीर को काट रही थीं, लेकिन उसका दिल सिर्फ एक ही धुन में था, मायरा। आखिरकार वो उसके पास पहुंचा। उसने मायरा को अपनी बाहों में खींच लिया। तुम पागल हो मायरा, मैंने कहा था ना, यह समुंदर तुम्हें ले जाएगा। उसकी आवाज में गुस्सा और प्यार एक साथ उबल रहे थे। आरव, मुझे पता था तुम आओगे, मायरा ने हांफते हुए कहा। उसका चेहरा डर और विश्वास के बीच झूल रहा था। सुबह की किरण सुबह हुई। समुंदर शांत था, मानो उसने अपनी सारी ताकत रात में उड़ेल दी हो। मायरा और आरव किनारे पर थे, एक दूसरे को थामे। मायरा की सांसें कमजोर थीं, लेकिन वो जिंदा थी। मैंने तुम्हें खो दिया था मायरा। आरव की आवाज कांप रही थी। आंखों में आंसू और प्यार का समुंदर लहरा रहा था। ये समुंदर तुम्हारा नहीं है, ये किसी का नहीं। मायरा ने उसका चेहरा अपने ठंडे हाथों में लिया। नहीं आरव, ये समुंदर प्यार है, और प्यार में बुद्धि डूब जाती है। मैंने तूफान को चुना क्योंकि मुझे यकीन था कि तुम मुझे बचा लोगे। आरव ने उसे गले लगाया, जैसे उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं छीन सकती। अब से तुम मेरे साथ रहोगी। यह समुंदर अकेले नहीं जीता जाएगा। उस रात के बाद मायरा ने समुंदर को नए सिरे से देखा। वो अब भी उससे प्यार करती थी, लेकिन अब वो आरव की बाहों में किनारे से उसका दीदार करती थी। और आरव, उसने सीख लिया कि प्यार वह समुंदर है जहां बुद्धि डूब जाती है, लेकिन दिल की लहरें हमेशा रास्ता ढूंढ लेती हैं।